मामे मम्मी तो नहीं वो पहले डर गया। हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो एंड आई होप आप सब लोग अच्छे होंगे। और आई एम बैक विद न्यू वीडियो। और लास्ट टाइम मैंने एग्जॉस्ट चेंज करवाया था, तब लगवाया था ऑस्टिन रेसिंग का, और वो वाला जो एग्जॉस्ट था बहुत ज़्यादा लाउड था, तो उसकी वजह से मुझे वो वाला एग्जॉस्ट जो है वो चेंज कराना पड़ा। और अभी मैंने नया एग्जॉस्ट मंगवाया है एफसी का, और ये लगा दिया है पहले से ही मैंने। तो बैंड पाइप सेम है, बट जो एग्जॉस्ट है एफसी का भी लगा हुआ है। इसमें 3 वर्जन आते हैं, एक तो ब्लैक आता है, एक सिल्वर आता है, एक ये कलरफुल फ्लेमिंग वाला आता है। तो अभी ये वाला लगाया हुआ है मैंने, और आज हम इस एग्जॉस्ट का साउंड टेस्ट करेंगे कि जो एग्जॉस्ट साउंड है वो कैसा आता है। इसके लिए मैंने एक अलग सा सेटअप भी बना के रखा है। जो मोटो ब्लॉगिंग की ऑडियो है वो इसी कैमरे से आएगी, बट जो एग्जॉस्ट साउंड है वो मेरे न्यू माइक से आएगा। तो अभी वो आपको मैं दिखा देता हूँ, क्योंकि गोप्रो में एग्जॉस्ट का साउंड प्रॉपर पिक नहीं करता, बहुत ज़्यादा नॉइस आती है उसकी वजह से। और ये मैंने जूम N1 बाय किया है साउंड रिकॉर्डर, और अभी जो ऑडियो रिकॉर्ड होगी एग्जॉस्ट की वो इसी में होगी। इसका सेटअप कैसे करते हैं वो मैं आपको किसी अलग वीडियो में बताऊंगा। तो अभी मैं एक बार आपको स्टार्ट करके सुना देता हूँ एग्जॉस्ट साउंड। तो ये एग्जॉस्ट साउंड अभी न्यूट्रल में है। काफ़ी ज़्यादा लाउड है। एक बार आप आवाज़ सुनो फिर बताऊँ कैसे लग रहा है। तो जो मेरा एक्रोपॉविक का है लगा हुआ पहले, उसकी आवाज़ थोड़ी बेसी है, बहुत ज़्यादा लाउड नहीं है वो। ऐसा पता लगता है उसमें कि हाँ एग्जॉस्ट लगा हुआ है, बट ये वाला काफ़ी लाउड है। ये वाला जो एग्जॉस्ट है मैंने अभी अमेज़ॉन से मंगवाया है, और इसका मुझे प्राइस अमेज़ॉन पे पड़ा है 1700 रुपये। और अभी तो अमेज़ॉन की सेल चल रही है, अगर आप जाके अभी चेक करोगे तो 1500 में भी आपको ये मिल जाएगा। पर ये है, ये वाला जो एग्जॉस्ट है आपको 1500 का मिल रहा है मान लो, और इसमें आपका आवाज़ भी अच्छी मिल रही है। और शॉर्ट कैन एग्जॉस्ट है ये, जो मैंने लगाया था अपना ऑस्टिन वाला, वो भाई 4500 का था, इतना महंगा, तो वो मुझे वर्थ इट नहीं लगा, और लाउड भी बहुत ज़्यादा था। और ये वाला 1500 में भाई वर्थ इट है। इसका जो बाय लिंक है मैं नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ से जाके आप इसे बाय कर सकते हैं। अभी हाईवे पे जाऊँगा, फिर देखना कितना मज़ा आएगा। रिएक्शन पूरे आते हैं इस पर। अभी मेरा डीएल का टेस्ट था 11 तारीख को, और वो क्लियर हो गया है, और अब मेरा डीएल जो है 10-15 दिन में आ जाएगा। उसके बाद प्लान कर रहा हूँ मैं थोड़े लॉन्ग टूर, फिर अच्छी वीडियोस आने वाली है टूर वाली। अभी काफ़ी दिन पर लोकल ही राइड कर रहा हूँ मैं। बढ़िया। मामे मम्मी तो नहीं वो पहले डर गया।
लगता जब हाईवे ते होंदी होनी फिर तां होर सवाल आंदा होना है ना। और क्या घैंट चलदा पूरा। तो एग्जॉस्ट की आवाज़ अभी आपने सुन ली है और मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताओ कि एग्जॉस्ट की साउंड आपको कैसी लगी और आप इसे बाय करना चाहेंगे या नहीं। और ये वाला एग्जॉस्ट रखूँ मैं या फिर एक्रोफोबिक वाला लगाऊँ, ये भी आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता देना। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। इसी के साथ मिलता मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन सी यू एंड गुड बाय। एक फ्लाई बाय एंजॉय कर लो आप, देन वी विल गो। तो अभी मैं वीडियो को एंड करता हूँ एंड सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो। टिल देन सी यू एंड गुड बाय।